الله الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة قالوا وتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك قال إني أعلم ما لا تعلمون صدق الله العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. جیسا کہ میں نے عرض کیا تھا, سورہ بقرہ کے پہلے چار رکوع نہایت اہم ہیں, نہایت جامع ہیں. پہلے دو رکوعوں میں تین قسم کے انسانوں کی وضاحت کی گئی, تین قسم کے کردار کے نقشے کھینچ دیے گئے. تیسرے رکوع میں قرآن مجید کی دعوت کا خلاصہ آ گیا, توحید فی العقیدہ, توحید فی العمل یعنی عبادت اللہ کی, ایمان بالرسالت. قرآن مجید کو منزل من اللہ کلام ماننا, اس میں اگر شک ہے تو جو بھی چیلنج تھا, اگر واقعتاً تمہیں شک ہے, حقیقت میں شک نہیں ہے لیکن جیسا کہ تم کہہ رہے ہو کہ تمہیں شک ہے, تو کوشش کرو اس کے مقابلے کی ایک صورت بنا لاؤ. پھر آخرت, جنت اور دوزخ, ان دونوں کا تذکرہ ہو گیا. پھر ایک خاص مسئلہ جو قرآن مجید کے اسلوب پر اعتراض کی شکل میں آیا کہ اس میں مچھر جیسی حقیر شے کا بھی تذکرہ ہے, اس کی حکمت بیان کر دی گئی کہ تشبیہ اور تمثیل میں ظاہر بات ہے کہ ممثل لہو اور ممثل بہی میں مناسبت چاہیے. جس چیز کے لیے تمثیل بیان کی جا رہی ہے, جس شے سے تمثیل بیان کی جا رہی ہے, ان میں مناسبت ہونی چاہیے. اس میں عظیم یا حقیر کا کوئی سوال نہیں. پھر یہ بات کہ جن لوگوں کے دلوں میں زیغ ہے, کجی ہے, وہ اس قرآن سے بھی ان کی ضلالت میں, گمراہی میں اضافہ ہوگا. جو لوگ طالب حق ہیں ان کو یہ قرآن مجید ہدایت دے گا, اور کن کو اللہ گمراہ کرتا ہے؟ جو سرکش ہے, جو نمبر ایک اللہ سے جو عہد کر کے دنیا میں آئے تھے اس کی خلاف ورزی کر رہے ہیں, اور صلہ رحمی کے بجائے قطع رحمی کرتے ہیں. اس کے بعد ایک بہت اہم فلسفیانہ بات آ گئی, اور اسی کے ضمن میں میں نے اصل میں یہ ساری بات دہرائی ہے. میں نے کہا تھا کہ یہ بات واضح ہوگی آگے جا کر سورہ غافر میں. پھر ذہن میں لائیے کہ جب یہ سورت نازل ہوئی ہے, سورہ غافر نازل ہو چکی تھی, لہذا یہاں اجمالی تذکرہ ہے, وہاں تفصیلی تذکرہ ہے. اہل جہنم کا قول نقل ہوا ہے, ربنا امتنا اثنتین واحییتنا اثنتین فاعترفنا بذنوبنا فهل الی خروج من سبیل. اے اللہ, تو نے دو مرتبہ ہم پر موت وارد کی, دو مرتبہ ہمیں زندہ کیا, اب ہم نے اپنے قصور تسلیم کر لیے, تو اب یہاں سے بھی کوئی اور مرحلہ ہے یا نہیں, یہاں سے نکلنے کا بھی کوئی راستہ ہے یا نہیں؟ اس سے حقیقت یہ واضح ہوئی, انسان کی تخلیق اول ہوئی عالم ارواح میں, صرف ارواح کی حیثیت سے, اور حدیث میں آتا ہے الارواح جنود مجندہ, لشکروں کی شکل, تمام انسان. ان سے عہد لیا گیا, الست بربکم قالوا بلا, پھر سلا دیا گیا ارواح کو. یہ گویا کہ پہلی موت تھی جو ہم گزار آئے. پھر عالم خلق کا مرحلہ آیا, عالم خلق میں یہ تناسل کے ذریعے سے, رحم مادر میں جب ایک جنین تیار ہوتا ہے تو ایک حدیث ہے حضرت عبداللہ ابن مسعود سے, چار مہینے کا جب جنین ہو جاتا ہے تو اس کے بعد وہ روح لا کر اس میں پھونک دی جاتی ہے. یہ گویا کہ احیاء اولیٰ ہو گیا, پہلی مرتبہ کا زندہ کیا جانا, پہلی موت کی نیند سے جگا دیا گیا. اے تازہ واردان بسات ہوائے دل, اب ہم اس دنیا میں اس جسد کے ساتھ زندہ ہوئے, اب پھر موت آئے گی, جسد یہی چلا جائے گا جہاں سے آیا تھا,
रूह जहां से आई थी वहां वापस जाएगी। सुम्मा युमीतुकुम सुम्मा युहयीकुम सुम्मा इलैहि तुरजाऊन, फिर तुम्हें अल्लाह की तरफ लौटा दिया जाएगा। यह है बहुत गहरा नुक्ता फलसफा दीन का। इसके बाद मजमून शुरू हो रहा है खिलाफत का, जिसका इजमाली जो है तस्करा तीसरे रुकू की आखिरी आयत में आ गया। हुवल्लज़ी खलक़ लकुम मा फिल अर्ज़ जमीअ, जमीन में जो कुछ है ए इंसानों तुम्हारे लिए पैदा किया गया। इसी के साथ जुड़ता हुआ मजमून अब खिलाफत का आ रहा है। वइस क़ाल रब्बुका लिल मलाइकति इन्नी जाइलुन फिल अर्ज़ खलीफा, और याद करो जबकि कहा था तुम्हारे रब ने फरिश्तों से, मैं बनाने वाला हूं जमीन में एक खलीफा। अब खलीफा की हकीकत को समझिए, खलीफा किसे कहते हैं? नाइब। आमतौर पर लोगों को मुगालता होता है कि खलीफा जानशीन जो है वो तो किसी के मौत के बाद होता है, जिंदगी में तो नहीं होता। लेकिन यहां असल में हमारे लिए बहुत आसान है इंसान की जो असल हकीकत है इस दुनिया में उसको समझने के लिए। यूं समझिए कि हम आज से 50 साल पहले अंग्रेज के गुलाम थे। हमारा बादशाह या मलका इंग्लिस्तान में था या थी, दिल्ली में वाइस रॉय होता था। वाइस रॉय का काम क्या है? जो हुक्म आया है हिज मास्टर हिज मैजेस्टीज गवर्नमेंट का, या हर मजिस्ट्रेट गवर्नमेंट का जो हुक्म आया है बिना चुनो चरा बगैर किसी तगयुर और तबद्दुल के नाफिस करें। हां जहां कोई हुक्म वहां से नहीं है तो यहां के हालात में बेहतरीन अपनी राय कायम करें, गौर व फिक्र करें यहां की मसलहतें क्या है। जो चीज भी एम्पायर की मसलहत में हो उसके मुताबिक फैसला कर सकता है। बयान ही यही रिश्ता है, अल्लाह है लेकिन अल्लाह ने अपने आप को गैब के पर्दे में छुपा लिया है। जमीन पर इंसान है, अब इंसान का काम यह जो हिदायत आ रही है अल्लाह की तरफ से उस पर तो बेचूनो चरा अमल करें। जहां कोई एक्सप्रेस हिदायत नहीं है, कोई वाजे हिदायत नहीं है, वहां अपने बस जजमेंट को एक्सरसाइज करें। इसी का नाम इज्तिहाद है। गौर व फिक्र करें, सोचे, और जो बात रूह दीन के ज्यादा से ज्यादा मुताबिकत रखने वाली हो उसको इख्तियार कर ले। यही रिश्ता है दर हकीकत, रिश्ता खिलाफत कि जो अल्लाह और इंसान के माबेन है। अब ये जो दी गई है ये हैसियत तमाम इंसानों को दी गई है। पोटेंशियली हर इंसान अल्लाह का खलीफा है, लेकिन जो अल्लाह का बागी हो जाए, जो खुद हाकमियत का मुद्दई हो गया, गोया कि वो बागी है। अब अगर शाहजहां बादशाह था, उसका कोई वली अहद था, और वली अहद जो है सब्र नहीं कर सकता, अपने बाप की जिंदगी ही में बगावत कर देता है, हुकूमत हासिल करना चाहता है, तो अब वो क्या है? वाजिबुल कत्ल है। जो लोग भी हाकमियत के मुद्दई हो गए, वैसे तो हकीकत वाजिबुल कत्ल है लेकिन दुनिया में मोहलत दी है अल्लाह ने, ये दारुल इम्तिहान है, फौरन कत्ल नहीं करता, फौरन खत्म नहीं करता। वलौला कलिमत सबकत मिन रब्बिका इला अजलिन मुसम्मा लकुदिया बैनहुम, अगर ये पहले बात तय ना हो चुकी होती, एक वक्त मुअय्यन तक के लिए उन्हें मोहलत अल्लाह ने ना दी होती तो अल्लाह फैसला चुका देता, लेकिन मोहलत दी है। लेकिन कम से कम इतनी सजा मिलती है कि अब वो खिलाफत के हक से महरूम कर दिए गए, गोया कि अब खिलाफत दुनिया में होगी खिलाफतुल मुस्लिमीन। सिर्फ वही शख्स के जो अल्लाह को माने अपना हाकिम मुतलक, वो खिलाफत का अहल है। तो ये चंद बातें खिलाफत की असल हकीकत के ज़मन में यहीं पर समझ लीजिए। वइज़ क़ाल रब्बुका लिल मलाइकति इन्नी जाइलुन फिल अर्ज़ खलीफा क़ालू वतजअलु फीहा मन यफ़सिदु फीहा वयस्फिकु दिमा वनहनु नुसब्बिहु बिहम्दिका वनुक़द्दिसु लक। और याद करो जबकि तुम्हारे रब ने कहा था फरिश्तों से कि मैं जमीन में खलीफा बनाने वाला हूं, तो उन्होंने कहा कि क्या तू बनाएगा उसमें जो फसाद मचाएगा उसमें और खूरेजी करेगा। वनहनु नुसब्बिहु बिहम्दिका वनुक़द्दिसु लक, हम आपकी तस्बीह और तहमीद और आपकी तकदीस में लगे हुए हैं। क़ाला इन्नी अअलमु मा ला तअलमून, फरमाया मैं जानता हूं जो तुम नहीं जानते।
अब यहां सवाल पैदा होता है कि फरिश्तों को यह गुमान कैसे हुआ, यही ख्याल कैसे हुआ। दो राय है इसमें। एक तो यह कि इंसान की तखलीक से पहले इस दुनिया में जिन्नात थे और उन्हें भी कुछ अल्लाह ने थोड़ा सा इख्तियार दिया था और उन्होंने यहां फसाद मचाया। उन्हीं पर कयास करते हुए फरिश्तों ने समझा कि इंसान भी फिर जमीन में फसाद मचाएगा, खूनरेजी करेगा। एक दूसरी उसूली बात यह कही गई है कि खिलाफत का लफ्ज जब इस्तेमाल हुआ तो इसके मानी है कि कोई ना कोई इख्तियार भी मिलेगा। जिन्नात के बारे में खिलाफत का लफ्ज कहीं नहीं आया, इंसान के बारे में आ रहा है। खलीफा बिल्कुल बेइख्तियार नहीं होता, जैसा कि मैंने अर्ज किया, जहां वाजे हुक्म है तो उसकी तो तनफीस, यहां नहीं है वहां अपनी राय से जितना भी बेहतर से बेहतर सोच सकता हो इंसान राय कायम करे। यह इख्तियार जो है, जाहिर बात है जहां इख्तियार होगा सही इस्तेमाल होने का भी इम्कान है, गलत इस्तेमाल होने का भी इम्कान है। इख्तियार तो बल्कि यह कि आपका पॉलिटिकल साइंस का तो एक्सियम यह है, अथॉरिटी टर्न्स टू करप्ट एंड एब्सोल्यूट अथॉरिटी करप्ट्स एब्सोल्यूटली। तो टेंडेंसी करप्शन की होती है इख्तियार के अंदर। इस बिना पर उन्होंने कयास किया कि इसमें फसाद होगा, खुरेजी होगी। अल्लाह ताला ने फरमाया अपनी हिकमतों से मैं खुद वाकिफ हूं, मैं क्यों बना रहा हूं ये मैं जानता हूं, तुम नहीं जानते। वअल्लमा आदम अस्मा कुल्लहा, और अल्लाह ने सिखा दिए आदम को तमाम के तमाम नाम। अब इसमें भी एक राय तो यह है, बल्कि इसमें तकरीबन इजमा है मुफस्सरीन का, कि इससे मुराद है तमाम अशिया के नाम, और तमाम अशिया के नाम से मुराद है उनकी हकीकत का इल्म। ह्यूमन नॉलेज जो है, अगर आप उसका तजिया करेंगे तो वो यही है कि इंसान एक चीज को पहचानता है फिर उसके लिए एक नाम रखता है या कोई टर्म उसके लिए कॉइन करता है। उस नाम या टर्म और उसके हवाले से, इस्तिलाह के हवाले से बहुत से हकाइक को अपने जहन के अंदर महफूज करता है। तो गोया के इन अल्लमा आदम अलस्मा कुल्लहा, तमाम नाम सिखा दिए, कुल मादी कायनात के अंदर जो कुछ वजूद में आने वाला था उन सब की हकीकत से पोटेंशियली हजरत आदम को आगाह कर दिया। ये पोटेंशियल इल्म है, ह्यूमन नॉलेज, जो एक्वायर्ड नॉलेज है, जो इंसान को सम और बसम और अपने इस दिमाग के कंप्यूटर के जरिए से हासिल होता है। एक है रिवील्ड नॉलेज, जो अल्लाह वही के जरिए से भेजता है। एक है एक्वायर्ड नॉलेज, इंसान खुद इल्म हासिल करता है, उसने आंखों से देखा, कान से सुना, नतीजा निकाला और इस कंप्यूटर ने उसको प्रोसेस किया, उस नतीजे को कहीं मेमोरी के अंदर स्टोर कर लिया। ये कंप्यूटर है बहुत बड़ा। फिर कुछ और देखा, कुछ और सुना, कुछ छू कर मालूम हुआ, कुछ चक्कर मालूम हुआ, कुछ सूंघ कर मालूम हुआ, कोई और नतीजा निकला, उसे वो पास्ट मेमोरी के साथ उसको टैली किया और नतीजा निकाला। इस तरह रफ्ता रफ्ता इन समा वल बसरा वल फुआदा कुल्लो उलाए का कानून हूं मसूला। यह एक्वायर्ड नॉलेज तीन चीजों से इंसान को हासिल हो रहा है, समात बसारत और ये अक्ल, जो फायदा अखस करती है, जो उसको प्रोसेस करती है, इस तमाम जो सेंस डेटा उसको मुहैया होता है सेंस ऑर्गन के जरिए से। ये इल्म है जो पोटेंशियली हजरत आदम को दे दिया गया, उसकी एक्सफोलिएशन हो रही है, अब दर्जा बदर्जा वो इल्म फैल रहा है, बढ़ रहा है, और बढ़ते बढ़ते कहां तक पहुंचेगा हम कुछ नहीं कह सकते, कहां से कहां पहुंच गया इंसान। इस निस सदी के अंदर इल्म इंसानी में जो एक्सप्लोजन हुआ है, मैं और आप उसका तसव्वुर तक नहीं कर सकते। अक्सर बड़े बड़े जो साइंसदान है उन्हें तसव्वुर नहीं है, इसलिए कि एक शख्स अपनी लाइन फिजिक्स के बारे में जानता है क्या कुछ हो गया, या फिजिक्स की भी किसी शाख के बारे में जानता है, बाकी दूसरी जो लाइन है उसे कुछ पता नहीं। स्पेशलाइजेशन का दौर है, लिहाजा जो एक्सप्लोजन कहा जाए, धमाका हुआ है इल्म का, उसका कोई अंदाजा नहीं है हमारे पास, और किस तेजी के साथ वो चीज आगे बढ़ रही है, किस तेजी के साथ एक चीज आज जो ईजाद हुई चंद दिनों के अंदर अंदर उसके बाद उसका नया कोई वर्षन आ जाता है और यह चीज जो है ऑब्सोलीट हो जाती है। कम्युनिकेशन के अंदर जो इंकलाब अजीम बरपा हुआ, तो आप ये समझिए कि इकबाल ने जो शेर कभी कहा था कि उरूज आदम खाकी से अंजुम सहने जाते हैं कि यह टूटा हुआ तारा महे काबिल न बन जाए,
और ये महे कामिल बनेगा कब? जब दज्जाल की शक्ल इख्तियार करेगा। दज्जाल कौन होगा? जो इन तमाम कवाए तबिया के ऊपर काबू पा लेगा, जब चाहेगा जहां चाहेगा बारिश बरसाएगा, रिस्क के तमाम खजाने अपने हाथ में ले लेगा, जो उसके ऊपर ईमान लाएगा उसी को मिलेगा, किसी और को नहीं मिलेगा। उसकी आवाज पूरी दुनिया में सुनाई देगी, वो चंद दिनों के अंदर पूरी दुनिया का चक्कर लगा लेगा। ये सारी चीजें जो हदीस में दज्जाल के बारे में आई है, वो ही इसी इल्म आदम एक्वायर्ड नॉलेज के उस हद को पहुंच जाना कि वो टोटल मिस्ट्रीज नेचर की जो है वो उस पर मुनकशिफ हो जाए और उन कवायद तबीया को वो हार्नेस कर ले, काबू में ले आए और उन्हें इस्तेमाल करे। कभी जब हमारे किसी बहुत 200-300-300वीं कोई पीढ़ी में कोई हमारे जद्दे अमजद होंगे जिन्होंने कोई चट्टान देखी कि गिरी पत्थर पर पत्थर टकराया तो आग उसमें से शोला निकला, उसका यह मुशाहदा काफी हो गया आग पैदा करने के लिए, पत्थरों को टकराओ आग पैदा कर लो। ये उस दौर की सबसे बड़ी ईजाद थी, आग एनर्जी। अब वो एनर्जी कहां से कहां पहुंची? वो आग ने भाप की शक्ल इख्तियार की, फिर हमने बिजली ईजाद की, और कब क्या है? एटॉमिक एनर्जी है और नबलू क्या क्या है, अल्लाह आलम। इन तमाम चीजों का ताल्लुक है खिलाफत अर्जी के साथ। लिहाजा फरिश्तों को जो बताया गया वो ये है कि आदम को इल्म भी दिया जा रहा है, सिर्फ इख्तियार ही नहीं दिया जा रहा, इल्म दिया जा रहा है। वअल्लम आदम अलअस्मा कुल्लहा सुम्मा अरदहुम अलल मलाइकति, फिर उन तमाम अशिया को पेश किया फरिश्तों के सामने। फकाल अंबिउनी बिअस्माए हाउलाए, और फरमाया कि मुझे बताओ इन चीजों के नाम, इन कुन तुम सादिकीन, अगर तुम सच्चे हो। कालू सुभानक ला इल्मा लना इल्ला मा अल्लमतना, उन्होंने कहा परवरदिगार तू पाक है हर नक्स से, हर ऐब से, हर जोफ से, हर एहतियाज से, मुबर्रा है, मुनज्जा है, आला है, अरफा है। ला इल्मा लना इल्ला मा अल्लमतना, हमें कोई इल्म हासिल नहीं सिवा इसके जो तूने हमें सिखा दिया है। उसकी ताबीर यही बेहतर मालूम होती है कि मलाइका की हैसियत दर हकीकत इस कायनाती जो हुकूमत है अल्लाह की, आफाकी हुकूमत, उसके कारिंदों की है या उसके सिविल सर्वेंट्स हैं। तो हर एक को सिर्फ उसके शोबे के मुताबिक मुताल्लिक इल्म दिया गया है, इल्म जामे नहीं है, तमाम चीजों का इल्म यह मालूम करने की इस्तेदाद उनके पास नहीं है। कोई फरिश्ता फर्ज कीजिए बारिश के ऊपर मामूर है, कोई पहाड़ों पर मामूर है, जिसका जिक्र सीरत में आता है कि जब ताइफ में हुजूर पर पथराव हुआ है तो उसके बाद एक फरिश्ता हाजिर हुआ है कि मैं मलकुल जबाल हूं, अल्लाह ने मुझे पहाड़ों पर मामूर किया हुआ है। आप अगर फरमाएं तो जिन लोगों ने आपको सताया है, ये जो ताइफ जिन दो पहाड़ों के दरमियान ये वादी है, इनको आपस में टकरा दो कि ये पिसकर और सुरमा बन जाए। आपने फरमाया नहीं, क्या अजब, अल्लाह ताला इनकी अगली नस्लों को हिदायत दे दे। तो फरिश्ते हैं, कोई पहाड़ों पर मामूर है, कोई किसी खिदमत पर मामूर है, उनको इल्म दिया गया है सिर्फ उन्हीं की अपनी जो भी फराइज मनसबी है उनके शोबे से मुताल्लिक, कुल नहीं। जामियत जो है इल्म की वो है कि जो हजरत आदम अलैहिस्सलाम को पोटेंशियली दे दी गई और जो अब बढ़ते बढ़ते एक बहुत जरावर दरख्त बन चुका है। सुभानक ला इल्मा लना इल्ला मा अल्लमतना इन्नक अंतल अलीमुल हकीम, यकीनन आप ही की जात है जो कुल के कुल इल्म की हामिल है और जिसके ऊपर हिकमत भी, जिसकी हिकमत भी काबिल है। बाकी तो हर मखलूक में से हर एक का इल्म नाकिस रहेगा। अल अलीम, कुल इल्म का जानने वाला तो तू ही है। अल हकीम, कुल हिकमत वो तो तेरे ही पास है। قال يا آدم أنبئهم بأسمائهم, अल्लाह ने फरमाया कि आदम इनको बताओ इनके नाम। فلما أنبأهم بأسمائهم, तो जब उन्होंने बता दिए उनको फरिश्तों को उनके नाम, قال ألم أقل لكم إني أعلم غيب السماوات والأرض, तो अल्लाह ने फरमाया क्या मैंने कहा नहीं था कि मैं जानता हूं आसमानों और जमीन की तमाम गायब चीजों को जो तुम्हारी निगाहों से भी ओझल है, गैब, मैं हर शय का जानने वाला हूं। आलम मा तुबूना व मा कुंतुम तक्तुमून, और मैं जानता हूं जो कुछ तुम जाहिर कर रहे थे, जो कुछ तुम छुपा रहे थे।
छुपाने में महसूस होता है कि उनकी ख्वाहिश ये थी कि खिलाफत हमें मिले। हम खुदामे अदब हैं, हर वक्त तस्बीह और तहमीद और तकदीस में मसरूफ हैं, जो हुक्म मिलता है बजा लाते हैं, तो ये खिलाफत किसी और मखलूक को क्यों मिले। यहां सिर्फ ये और बता दूं कि ये चूंकि अब एक तीसरी मखलूक का जिक्र भी बाद में आएगा, तीन साहिब तशख्खुस मखलूकात हैं अल्लाह की, साहिब तशख्खुस साहिब शऊर, जिनमें मैं का शऊर है। अना मैं, एक मलाइका है, उनकी तखलीक नूर से हुई है। एक इंसान है जिनकी तखलीक गारे से हुई है। एक जिन्नात है जिनकी तखलीक आग से हुई है। बाकी हैवानात है, उनमें शऊर तो है, खुद शऊरी नहीं है। सेल्फ कॉन्शियसनेस, दिस इज वर्ल्ड ऑफ डिफरेंस बिटवीन कॉन्शियसनेस एंड सेल्फ कॉन्शियसनेस। इंसान जब देखता है तो उसको यह भी मालूम है मैं देख रहा हूं। कुत्ता बिल्ला देखता है, उसे यह अंदाजा नहीं होता कि मैं देख रहा हूं। देखने का एक नतीजा है जो निकल आता है, लेकिन मैं का वजूद नहीं है। ये आना सेल्फ ईगो ये इंसान में है, जिन्नात में है, शऊर में और फरिश्तों में है। एक नूरी मखलूक, एक नारी मखलूक, एक जमीन के इस क्रस्ट में, ये जो मिट्टी और गारे, मिट्टी और पानी का जो मलबूबा है गारे की शक्ल में, उससे बना है। قال يا آدم أنبئهم بأسمائهم فلما أنبأهم بأسمائهم قال ألم أقل لكم إني أعلم غيب السماوات والأرض وأعلم ما تبدون وما كنتم تكتمون وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس। और याद करो जबकि हमने कहा फरिश्तों से सजदा करो सब के सब आदम को, झुक जाओ आदम के सामने। फसजदू, उन सब ने सजदा किया, इल्ला इबलीस, सिवाय इबलीस के। पहली बात तो यह समझिए कि तमाम मलाइका के सजदे की जरूरत क्या थी। क्या यह सिर्फ ताजीमन था? और ताजीमन अगर था तो क्या आदम खाकी की ताजीम थी या किसी और शय की ताजीम थी? मक्की सूरतों में यह बात दो जगह वादे की गई है, फैजा सवै तो हूं नफक तो फी है मिल रूही फकाऊ लहू साजिदीन, जब मैं इस आदम की तखलीक मुकम्मल कर लू और इसमें अपनी रूह में से फूक दू तब गिर पड़ना उसके सामने सामने सजदे में। ताजीम अगर है तो आदम खाकी की नहीं है, उसके अंदर जो डिवाइन एलिमेंट है, जो डिवाइन स्पार्क है, जो रूह रब्बानी है, मेरी रूह उसकी है। और नंबर दो, इसकी हिकमत क्या है, इल्लत क्या है, गर्ज़ो गायत क्या है? जैसा कि मैंने अर्ज किया, इस कायनात की इस हुकूमत के कारिंदे तो वो हैं। खलीफा बनाया जा रहा है इंसान को, जब तक ये सारी सिविल सर्विस उसके ताबे ना हो खिलाफत कैसे करेगा? देखिए, मैं जाना चाहता हूं, चोरी करने के लिए जाना चाहता हूं, रास्ते में कितने फैक्टर्स होंगे, कितने फिजिकल फिनोमेना होंगे। मैं चलना चाहता हूं, मैं जमीन को धकेलता हूं, जमीन मुझे धकेलती है, जमीन मुझे ना धकेले तो मैं कैसे चलूंगा? ये पूरी कायनात जो है, ये जब हम कोई इरादा करते हैं और कोई फेल करते हैं तो उस फेल के पूरे होने में, उसके जहूर में, न मालूम किस कौन कौन से एलिमेंट्स हैं, कौन कौन सी फोर्सेज ऑफ दी नेचर है जो हमारे साथ मुआफकत करती है तो हम वो काम कर सकते हैं। और इन सब पर फरिश्ते मामूर हैं, हर एक की अपनी डोमेन है। अगर वो ताबे ना हो तो खिलाफत की कोई मानी नहीं। खिलाफत दी गई है, ये इधर जाना चाहता है जाने दो, ये नमाज के लिए मस्जिद में जाना चाहता है जाने दो, ये चोरी के लिए निकला है निकलने दो, इसलिए कि उसको जो इख्तियार दिया गया है उसके इख्तियार के इस्तेमाल में ये तमाम जो कुव्वतें हैं वो उसके साथ मुआफकत करती हैं, तब उसका कोई इरादा, वो अच्छा हो या बुरा, वो पाया तकमील को पहुंच सकता है। ये गोया के सबॉर्डिनेशन उसके लिए सिंबल कि तमाम फरिश्तों को झुका दिया गया। अलबत्ता इस आयत में एक मुगालता पैदा होता है, इल्ला इबलीस, सिवाय इबलीस के।
मुगालता यह पैदा होता कि शायद वो भी फरिश्ता था, इसलिए कि हुक्म तो फरिश्तों को दिया गया था। फिर नोट कीजिए, इससे पहले, बहुत पहले सूरह कहफ नाजिल हो चुकी है और सूरह कहफ में फरमा दिया गया है कान मिनल जिन्न फफसका अम्र रब्बी, वो जिन था, बस उसने सरकशी की अपने रब के हुक्म से। फरिश्ते की शान यह नहीं है, वो अल्लाह के किसी हुक्म की सरताबी नहीं करता। ला यासून अल्लाह मा अमरहुम व यफअलून मा युअमरून, वो अल्लाह के किसी हुक्म की नाफरमानी नहीं करते और जो हुक्म मिलता है बजा लाते। ये जिन्नात के अंदर इख्तियार था, जैसे इख्तियार इंसानों को दिया गया है। जिन्नात में नेक भी है, बद भी है, आला भी है, अदना भी है, जैसे इंसानों में। लेकिन ये अज़ाज़ील जो जिन था, इल्म और इबादत दोनों के एतबार से बहुत बुलंद हो गया था, और ये फरिश्तों का, यूं समझिए कि हम नशीन फरिश्तों के साथ कुछ तौर से शामिल, जैसे बहुत से इंसान भी अगर अपनी बंदगी में, जोहद में, इबादत में, नेकी में तरक्की करें तो उनका मलाए आला के साथ, आलम अरवाह के साथ, आलम मलाइका के साथ एक राबता कायम होता है। इसी तरीके से वो जो अज़ाज़ील था, जिन होने के बावजूद अपनी नेकी, इबादत, पारसाई और अपने इल्म में फरिश्तों से बहुत आगे था, इसलिए मुअल्लिमुल मलकूत की शक्ल इख्तियार कर चुका था। उसको अपनी ज़ोन था ये बात, जैसा कि मैंने अर्ज किया 7 मरतबा कुरान में ये बात आई है, किस्सा इबलीस व आदम, कि फरिश्तों को हुक्म हुआ कि सजदा करो, सब झुक गए, इबलीस ने सजदे से इनकार कर दिया। 7 मरतबा, ये 7वीं मरतबा है जो हम पढ़ रहे हैं। मुसहफ में पहली मरतबा आ रहा है, तरतीब नुज़ूल में 7वीं मरतबा आ रहा है यह आदम और इबलीस का किस्सा। इससे आगे सूरह आराफ में आएगा, फिर सूरह हिज्र में आएगा, सूरह बनी इसराइल में आएगा, सूरह कहफ में आएगा, सूरह ताहा में आएगा, सूरह साद में आएगा, 6 मरतबा मक्की कुरान में, 1 मरतबा यहां। तो यहां इशारा नहीं किया, इसलिए मुगालता हो सकता है। लेकिन यह कि सूरह कहफ मैं आपको बता चुका हूं, काना मिनल जिन्न फफसका अम्र रब्बी, उसने अपने रब के हुक्म से सरताबी की। नाम इसका अज़ाज़ील था, इबलीस इसका सिफाती नाम है अब, इसलिए कि अब लसयुबलिसो के मानी होते हैं मायूस हो जाना। ये अल्लाह की रहमत से बिल्कुल मायूस है, और मायूस जो हो जाए वो शैतान हो जाता है। अब मेरा तो छुटकारा नहीं है, जितनों को बर्बाद कर सकूं करूं, मेरी तो आत्मा खराब हो चुकी है, जितनों को अपने साथ, हम तो डूबे हैं सलम, तुमको भी ले डूबेंगे। अब वो शैतान इस मानी में कि इंसान की अदावत उसकी घुट्टी में पड़ गई, उसने अल्लाह से फिर इजाजत भी ली कि मुझे मोहलत दे दे यौम युबासून, कयामत तक के दिन के लिए, तो मैं साबित कर दूंगा कि ये आदम उस रुतबे का हकदार न था, मुस्तहिक न था जो उसे दिया गया। अना खैरुम मिन हो, मैं उससे बेहतर हूं, खलकतनी मिन नारिन व खलकतहू मिन तीन, तूने मुझे आग से बनाया, उसे गारे से बनाया। लेकिन ये तकब्बुर है दर हकीकत कि जिसने उसे रागे दरगाह हक कर दिया। वस्तुल्ला लिल मलाइकत इस्जुदु लि आदम फसजदु इल्ला इब्लीस अबा वस्तकबरा, अबा उसने इनकार किया, वस्तकबरा और तकब्बुर किया, इस्तकबार किया। वकान मिनल काफिरीन, काना अरबी जबान में 2 तरह का होता है, तामा नाकिसा। एक मानी ये हो सकते हैं कि हो गया, अब अपने इस इस्तिकबार और इनकार की वजह से काना मिनल काफिरीन, वो काफिरों में से हो गया। एक काना तामा होता, था ही काफिरों में से, यानी उसके अंदर सरकशी छुपी हुई थी, अब जाहिर हो गई। ये मामला होता है किसी शख्स की बदनीयती, उसके ऊपर पर्दे पड़े रहते हैं नेकी के, जोहद के, किसी खास वक्त में आकर वो नंगा हो जाता है, और जो उसके अंदर था असल, उसकी हकीकत, वो सामने आ जाती, इसका इम्कान है। तो दोनों मानी इसके हो सकते हैं। वकुल्ला या आदम उसकुल अंत रजो जो कल जन्ना, और हमने कहा कि आदम रहो तुम और तुम्हारी बीवी जन्नत में। अब ये जन्नत कौन सी है? अक्सर हजरात के नाम करके नजदीक ये जन्नत कहीं आसमान ही में थी, आसमान ही में हजरत आदम की तखलीक हुई। अलबत्ता ये सब मानते हैं
कि एक वो जन्नत उल फिरदौस जो है जिसमें जाने के बाद फिर वापस निकलने का कोई इम्कान नहीं, ये वो जन्नत नहीं है जिसमें कि आखिरत में लोगों को जाकर दाखिल होना है, उसमें दाखिल होने वाले के निकलने का कोई इम्कान नहीं। एक राय यह भी है, मेरा रुझान इस राय की तरफ है, तख्लीक आदम इसी जमीन पर हुई है, वो जिन मराहिल से गुजरी है तख्लीक वो एक अलहदा मसला है। बायोलॉजी और वही दोनों इस पर मुत्तफिक हैं कि मिट्टी से, क्रस्ट ऑफ द अर्थ से इंसान बना है, इस पर इत्तेफाक है कुरान का भी और बायोलॉजी का भी, जदीद इल्मुल हयावानात का भी, इल्मुल हयात का। स्टेजेस क्या है इसमें इख्तलाफ हो सकता है, उसको छोड़ दीजिए, वो इस वक्त का बहस नहीं। यही किसी ऊंचे मकाम पर कोई सरसब्ज शादाब इलाका था जहां हजरत आदम को रखा गया, तो जहां हर तरह के मेवे थे, हर शय ला तजमा फीहा व ला तबहा, ना उसमें भूख लगेगी ना धूप तुम्हें सताएगी, हर तरह की चीज तुम्हें फराहम है, वहां रखे गए हैं सिर्फ एक डिमॉन्स्ट्रेशन के लिए कि उन्हें नजर आ जाए कि शैतान मेरा दुश्मन है, वो मुझे वरगलाएगा तरह तरह से, मेरे अंदर वसवसा अंदाजी करेगा मेरे और मेरी औलाद के, सिर्फ एक डिमॉन्स्ट्रेशन। इसकी मिसाल यूं समझिए कि सिलेक्शन तो हो गया, सीएसपी ग्रेड में कोई शख्स आ गया है, लेकिन अब वो सिविल सर्विस एकेडमी में रखा जा रहा है, तो ये कोई एकेडमी हो सकता है इसी जमीन पर हो, सिर्फ बताना ये था कि तुम्हें मालूम हो जाए कि शैतान तुम्हारा दुश्मन है। इसलिए कि इसमें जो एक लफ्ज हबूत का आ रहा है वो हबूत सिर्फ एक ही मानी में नहीं होता, दूसरे मानी में भी है, अल्लाह आलम। ये चीजें फिर मुतशाबहात में रहेंगी, इसलिए इनके बारे में कोई एक राय दूसरी राय, उसके लिए जहन से अकल से बात करके एक या दूसरी राय इख्तियार कर सकते हैं। वकुलना आदम उसको अंत बजाओ जो कल जन्ना, और हमने कहा कि रहो आदम तुम भी और तुम्हारी बीवी भी बाग में, इस बाग में, अल जन्ना इस बाग में, गोया के इशारा किया जा रहा है। वकुला मिन्हा रगदन हैसु शितुम, और खाओ उसमें से बाफरागत जहां से चाहो, हर तरह का फल है खाओ। वला तकरबा हाज़िहि शजरा, यहां पे उस दरख्त का नाम नहीं दिया गया, इशारा उस दरख्त के करीब मत जाना। फतकूना मिन ज़ालिमीन, तो तुम जालिमों में से हो जाओगे, तुम हद से गुजरने वालों में से हो जाओगे। अब इसकी भी हिकमत समझिए कि चूंकि डिमॉन्स्ट्रेशन करानी है कि तुम्हें किसी चीज से, हजार चीजें मुबाह हैं दुनिया में, चंद चीजें पीने की हराम है, अब तुम अगर उन हजार मुबाह चीजों को छोड़कर हराम चीज को पीते हो तो ये तुम्हारा इख्तियार हुआ, जबकि अल्लाह ताला ने मुबाहात का दायरा बहुत वसीह रखा है, जिससे चाहो। चंद रिश्ते हैं जो बयान कर दिए गए, ये हराम है, मुहर्रमात है, अबदिया है, इनसे तो शादी नहीं हो सकती, बाकी किसी मुसलमान औरत से दुनिया के किसी कोने में वो शादी कर सकते, करोड़ों के ऑप्शंस आपके लिए खाली खुले हैं, लेकिन फिर भी इंसान शादी ना करे, जिना करे, ये गोया कि उसकी अपनी खबासत है, नफ्स है। एक नहीं, दो दो तीन तीन चार चार तक शादी करो, इजाजत है तुम्हें, तो इस एतबार से मुबाहात। अब ये पूरा बाग तुम्हारे लिए मुबाह है, बस एक दरख्त है इसके पास ना जाना, और दरख्त का नाम लेने की कोई जरूरत नहीं, तो आजमाइश थी ना, सिर्फ एक आजमाइश और उसकी डिमॉन्स्ट्रेशन। फ़अज़ल्लहुमा शैतान अन्हा, तो फुसला दिया उन दोनों को शैतान ने उस दरख्त के बारे में। अब वो किस किस तरीके से फुसलाया, ये भी जैसा कि मैंने अर्ज किया छह मरतबा चूंकि ये किस्सा आ चुका है, इसकी आपको सूरह ताहा में तफसील मिलेगी, किस किस तरीके से फुसलाया और इस बात के लिए तैयार किया। फाखरला हुमा मिम्मा काना फीह, तो निकलवा दिया उन दोनों को उस कैफियत में से जिसमें के वो थे, वो कैफियत के ना कोई मुशक्कत है ना कोई मेहनत है, और इंसान को हर तरह का अच्छे से अच्छा फल मिल रहा है, तमाम जरूरियात फराहम है, और खास कोई हुल्ला जन्नत है जिसका के लिबास भी अता किया गया है, लेकिन उन कैफियत से अब निकाल कर, अब जिसे आप कहेंगे बिटर फैक्ट्स ऑफ लाइफ, अच्छा अब जाओ, ये डेमोन्स्ट्रेशन करनी थी, हो गई, शैतान तुम्हारा दुश्मन है, तुम्हारा और तुम्हारी नस्ल का शैतान लड़ीन, और वो तुम्हें फिसलाएगा जैसे आज फिसलाया है, तुम आगाह रहना उसकी शरारतों से,
ان الشیطان لکم عدو فاتخذوه عدوا, یہ شیطان تمہارا دشمن ہے اسے اپنا دشمن ہی سمجھو. لیکن یہ ہے کہ اگر کچھ لوگ اسے دوست بنا لیں, اس کے ایجنٹ بن جائیں, اس کے کارندے بن جائیں, یہ ان کا چوائس ہے جس کی صدا انہیں ملے گی. فاخرجهما مما كانا فيه وقلنا اهبطوا بعضكم لبعض عدو, اور ہم نے کہا اترو تم سب ایک دوسرے کے دشمن ہو گئے. اب یہ چونکہ جمع کا صیغہ آیا ہے, ایک دوسرے کے دشمن ہو گئے, تو ایک دشمنی تو شیطان اور آدم اور ذریت آدم کی ہے, ایک اور دشمنی بھی ہے جو انسان میں مرد اور عورت کے مابین ہے. عورت بھی پھسلاتی ہے, غلط راستے پر ڈالتی ہے, مرد عورتوں کو گمراہ کرتے ہیں, عورتیں مردوں کو گمراہ کرتی ہیں. قرآن مجید میں کہا گیا یا ایھا الذین آمنوا ان من ازواجکم واولادکم عدوا لکم فاحذروہم, اہل ایمان چوکنے رہو چوکس رہو, تمہاری بیویوں اور اولاد میں سے تمہارے دشمن ہیں, بچ کر رہو, کیپ الرٹ, کہیں ان کی محبت تمہیں راہ حق سے منحرف نہ کر دے. تم ایک اچھا کام کرنا چاہتے ہو, بیوی رکاوٹ بن گئی, بیوی کو اچھا کام کرنا چاہتی, شوہر رکاوٹ بن گیا, تو یہ محبت نہیں ہے, یہ عداوت ہے. اس حوالے سے بعضکم لبعض عدو ولکم فی الارض مستقر ومتاع الی حین, اور تمہارے لیے اب زمین میں مستقر ہے, جائے قیام ہے اور متاع ہے, ضرورت کی چیزیں ہیں, ہم نے فراہم کر دی ہیں. الی حین, لیکن ایک وقت معین تک کے لیے, یہ ابدی نہیں ہے, ایک وقت آئے گا یہ بساط ہم لپیٹ دیں گے. یوم نطوی السماء کطی السجل للکتب, جس دن کے ہم تمام فضاؤں کو اور تمام خلاؤں کو تمام آسمانوں کو اس طرح لپیٹ لیں گے جیسے کتابوں کا تمار لپیٹ لیا جاتا ہے. ایک وقت آئے گا, یہ تخلیق الی اجل مسمی ہے, الی حین ہے. فتلقى آدم من ربه کلمات فتاب علیہ, تو سیکھ لیے, حاصل کر لیے آدم نے اپنے رب سے کچھ کلمات, تو اللہ نے ان کی توبہ قبول کر لی. اب اس کی وضاحت سورہ آراف میں ہے. یہ تو چونکہ پس منظر میں وہ دو تہائی قرآن موجود ہے, اس کی وضاحت کیا ہے کہ حضرت آدم میں سخت پشیمانی پیدا ہوئی ہے, میں نے کیا کیا, مجھ سے خطا سرزد ہو گئی, اللہ کے حکم کی میں نے خلاف ورزی کی. لیکن ان کے پاس الفاظ نہیں تھے, کن الفاظ میں اللہ سے استغفار کریں, کن الفاظ میں اللہ سے معافی چاہیں. اللہ کی رحمت یہ ہوئی کہ اللہ نے الفاظ انہیں خود تلقین فرما دی. یہ اللہ کی شان رحیمی ہے. اصل شے جو ہے وہ انسان کے اندر گناہ پر ندامت کا پیدا ہو جانا ہے, یہ اصل توبہ ہے. علامہ اقبال نے جو بڑی اپنی آغاز ان فوانش شباب میں جو اشعار کہے تھے, ان میں سے ایک شعر کو سن کر پھڑک اٹھے تھے اس وقت کے اساتذہ بھی, موتی سمجھ کے شان کریمی نے چن لیے قطرے جو تھے میرے عرق انفعال کے. انفعال کہتے ہیں شرمندگی کو, شرمندگی سے میری پیشانی پر جو پسینے کے قطرے نمودار ہو گئے, میرے پروردگار کو وہ اتنے عزیز ہوئے, اس نے انہیں موتی کی طرح چن لیا. موتی سمجھ کے شان کریمی نے چن لیے قطرے جو تھے میرے عرق انفعال کے. تو فتلقى آدم من ربه کلمات, ان پر پچھتاوا ہوا, ندامت ہوئی, اللہ نے انہیں الفاظ, وہ الفاظ کیا تھے, وہ سورہ آراف میں ہیں, ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين, اے اللہ ہم نے اپنی جانوں پر ظلم کیا ہے اور اگر تو نے ہمیں بخش نہ دیا اور رحم نہ فرمایا تو ہم تو خسارہ والوں میں ہو جائیں گے, تباہ ہو جائیں گے, برباد ہو جائیں گے. یہی پر فوری تقابل موجود ہے. غلطی ابلیس سے بھی ہوئی, حکم سے سرتابی ہوئی, لیکن اس پر ندامت نہیں ہوئی, تکبر کی بنا پر اور اکڑ گیا, انا خیر منہ. غلطی آدم سے بھی ہوئی, نافرمانی ہوئی, لیکن اس پر پشیمان ہوئے اور توبہ کی. وہ شیطنت ہے, یہ آدمیت ہے, ورنہ کوئی انسان گناہ سے اور معصیت سے مبرہ نہیں ہے.
हुजूर की एक हदीस है, कुल्लु बनी आदम कुल्लुकुम खताऊन, कुल्लु बनी आदम खताऊन व खैरुल खताईन अत्तवाबून। आदम के तमाम औला तमाम इंसान खताकार हैं, इन खताकारों में बेहतर वो हैं, अच्छे वो हैं जो तौबा करते हैं। तो यहां हजरत आदम से गलती हुई, उन्होंने तौबा की, पशेमानी हुई, नदामत हुई, उसने की और उस पर जम गया, इसरार किया। फतलक्का आदम मिन रब्बिही कलिमातिन फताब अलैह इन्नहु हुवत तव्वाबुर रहीम। यकीनन वही तो है बहुत तौबा को कबूल फरमाने वाला और बहुत रहम फरमाने वाला। ये नोट कीजिएगा, तौबा का लफ्ज दोनों तरफ से आता है, बंदा भी तव्वाब व खैरुल खताईन तव्वाबून, तव्वाब बंदे भी हो गए, तव्वाब अल्लाह भी है। इसकी असल हकीकत क्या है, बंदे ने खता की और दूर हो गया अल्लाह से, अल्लाह ने अपनी रहमत की निगाह उसे फेर ली, बंदे ने तौबा की, अल्लाह फिर अपनी रहमत के साथ उसकी तरफ मुतवज्जे हो गया। तौबा के मानी पलटना, बंदा मासियत से तौबा करके अपनी इस्लाह की तरफ, बंदगी की तरफ, इताअत की तरफ पलट आया, अल्लाह ने जो अपनी नजर रहमत फेर ली थी, अल्लाह ने फिर वही अपनी शान गफ्फारी और रहीमी के साथ बंदे की तरफ तवज्जो फरमा ली, जिसके लिए हदीस में अल्फाज आते हैं, तुम अगर मेरी तरफ बालिश भराओगे मैं हाथ भराऊंगा, तुम अगर चलकर आओगे मैं दौड़ कर आऊंगा, हम तो माइल बकरम है कोई साइल ही नहीं, राह निकलाए किसे रहरम मंजिल ही नहीं। वो तो तवाब है, बस फर्क यह है कि ताबा बंदे के लिए होगा तो इला होगा, ताबा इला इन्नी तुम तो इलेक, और जब अल्लाह की तरफ से होगा ताबा अलै, वो आला होगा, उस पर तौबा की, यानी अल्लाह की बुलंद शान है तो इंसान तौबा करता है तो उसकी तरफ तौबा करता है, अल्लाह की शान क्या है वो तौबा करता है तो बंदे पर आला, फताबा अलै इन्नहु हुवत तव्वाबुर रहीम। कुल नहबतु मिनहा जमीअ, हमने कह दिया उतर जाओ इससे अब तुम सब के सब, फइम्मा यातियन्नकुम मिन्नी हुदन। अब यहां लफ्ज आया एहबतू, यहां भी पहले भी आया है, जो हजरात ये समझते हैं कि तखलीक आदम आसमानों पर हुई है और जन्नत भी वो आसमान में है जहां रखे गए थे, आजमाइशी या ट्रेनिंग या डेमोन्स्ट्रेशन वाली जन्नत, वो यहां हुबूत का तर्जुमा करेंगे कि आसमान से जमीन पर उतरने का हुक्म दिया गया। जो लोग समझते यही किसी बुलंद मकाम पर थे वो कहते हैं कि नीचे उतरो, किसी बड़ी ऊंची सतह मुर्तफा पर अगर कोई जगह थी तो अब नीचे उतरो और जाओ, अब तुम्हें जमीन में हल चलाना पड़ेगा, अब रोटी हासिल करने के लिए ये जो नेमतों के दस्तरखान यहां बिछे हुए थे ये अब तुम्हारे लिए नहीं है। इसके लिए इस वाणी में इस लफ्ज का इस्तेमाल जो है वो आ जाएगा आगे चलकर इसी सूरह बकरा के अंदर, कि इस वाणी में भी सूरह बकरा के सातवें रुकू में यह लफ्ज इस्तेमाल हुआ है, तो इम्कान इसका भी है। बस इससे आगे इधर या उधर की ज्यादा बहस करने का यह मौका दौरा तर्जुमा कुरान में नहीं है। उल्लाह में तुम मिनहा जमीअ फइम्मा यातियन्नकुम मिन्नी हुदन फमन तबिअ हुदाया फला खौफुन अलैहिम वला हुम यहज़नून। तो जब भी आएगी तुम्हारे पास मेरी जानिब से कोई हिदायत तो जो कोई मेरी हिदायत की पैरवी करेगा उसके लिए ना खौफ होगा और ना वो हुज़्न से दो चार होंगे। यह है इल्म इंसानी का दूसरा गोशा, रिवील्ड नॉलेज। इस चौथे रुकू की जो का जो हुस्न है उसे देखिए, शुरू में एक्वायर्ड नॉलेज का जिक्र है जो पोटेंशियली हजरत आदम की जात में रख दिया गया और जो इंसान ने फिर अपनी मेहनत से इन समावल बसरावल फुआदा इसके जरिए से आगे बढ़ाया। यह इल्म है चल रहा है, आज मगरबी अकवाम हमसे बहुत आगे हैं, कभी एक जमाने में मुसलमान आगे निकल गए थे, लेकिन जाहिर बात है कि इस दुनिया में उरूज तो उन्हीं को होगा जो इन चीजों में सबसे ज्यादा जिसकी आगही हासिल होगी। अलबत्ता एक इल्म वो है जो आसमान से नाजिल होता है, ये गिवन है, रिवील्ड नॉलेज है, ये वही है,
فَإِمَّا يَأْتِيَنَّكُم مِّنِّي هُدًى, تمہارے مقام خلافت کا تقاضا یہ ہے جو احکام ہمارے آئے, جو ہدایات ہم بھیجیں ان کو تو پوری پوری طریقے سے اس کی پیروی کرو. فَمَن تَبِعَ هُدَايَ, تو جو کوئی بھی میری ہدایت کی پیروی کرے گا, فَلَا خَوْفٌ عَلَيْهِمْ وَلَا هُمْ يَحْزَنُونَ, وَالَّذِينَ كَفَرُوا, اور جو ناشکری کریں گے, کفر کریں گے, انکار کریں گے, وَكَذَّبُوا بِآيَاتِنَا, اور ہماری آیات کو جھٹلائیں گے, فَأُولَئِكَ أَصْحَابُ النَّارِ هُمْ فِيهَا خَالِدُونَ, تو وہ جہنمی ہوں گے, آگ والے ہوں گے, اس میں ہمیشہ ہمیشہ رہیں گے. یہ ہے گویا کہ چارٹر اس نوع انسانی کو جو ابدی چارٹر اللہ نے دیا ہے. جبکہ زمین کا چارج دے دیا گیا خلیفہ کی حیثیت سے, یہاں یہ چار رکوع جو ہے سورہ بقرہ کے جو میں نے عرض کیا تھا, قرآن کی دعوت, قرآن کا بنیادی فلسفہ, اس پر یہ جامع, اور یہ مکی سورتوں کے مضامین کا خلاصہ. اب یہاں سے شروع ہو رہا ہے پانچویں رکوع سے, مسلسل 10 رکوع, مسلسل خطاب ہے بنی اسرائیل سے. البتہ ان میں ایک تقسیم ہے, پہلے رکوع میں دعوت ہے. دعوت جب ہوتی ہے تو آمادہ کرنا, تشویق, ترغیب, دل جوئی, نرمی, یہ دعوت کے اجزاء, لا ينفق ہیں, اس کے بغیر دعوت وہ اثر نہیں ہوتی. لہذا ان 7 آیات میں یہ یوں سمجھیے کہ ان 10 رکوعوں کے لیے یہ بمنزلہ فاتحہ ہے. جیسے سورہ فاتحہ 7 آیتوں کی, ایسے ہی اس دعوت, سابقہ امت مسلمہ کو دعوت دی جا رہی ہے, تو کس طرح دی جا رہی ہے؟ یہ کون تھے؟ یہ بھی مسلمان ہی تو تھے نا, کافر تو ہو گئے حضور کا انکار کر کے, ورنہ وہ موسیٰ کے ماننے والے, شریعت ان کے پاس, بڑے بڑے علماء ان میں, علم کا چرچا ان میں سب کچھ تھا, ان کو دعوت دی جا رہی ہے. لیکن میں اس لیے آپ کو چاہتا ہوں, اس کو توجہ دلا رہا ہوں, آج اگر مسلمانوں میں جو غافل ہو گئے, اپنی حقیقت کو بھول گئے, اپنے فرض منصبی سے غافل ہو گئے, دنیا کے اور قوموں کی طرح کی قوم بن کر رہ گئے, اگر کوئی ایک داعی گروہ کھڑا ہو, کوئی جماعت, کوئی فرد, اور اس سے جماعت بنے, تو ظاہر بات ہے سب سے پہلے اسے اسی امت کو دعوت دینی ہوگی. اس لیے کہ دنیا تو اسلام کو پہچانے گی اس امت کے حوالے سے. فزیشن ہیل دائی سیلف, پہلے یہ تو ٹھیک ہو, یہ کہیں پر صحیح اسلام کا نمونہ پیش کرے تو دنیا کو دعوت دے سکو گے, آؤ دیکھو یہ ہے اسلام. اس لیے ان کو جو دعوت دینے کا اسلوب ہونا چاہیے وہ عکس ہوگا اس اسلوب کا جو ان 7 آیات میں ہمارے سامنے آ رہا ہے. یا بنی اسرائیل اذکروا نعمتی التی انعمت علیکم, اے بنی اسرائیل, اسرائیل کو سمجھ لیجئے, یہ مرکب لفظ ہے, اسر, اسی سے اسیر بنا ہے, اسیر جو کسی کا قیدی ہوتا ہے, ایل عبرانی میں اللہ کے لیے ہے, اور اسرائیل کا ترجمہ ہے عبداللہ, اللہ کا غلام, اللہ کے ساتھ بندھا ہوا, اس کی اطاعت کے قلاتے کے اندر. تو یہ اسرائیل, یہ لقب ہے حضرت یعقوب علیہ السلام کا, ان کے 12 بیٹے تھے, 12 بیٹوں سے جو نسل چلی وہ بنی اسرائیل ہیں, انہی میں حضرت موسیٰ کی بعثت ہوئی اور تورات انہیں دی گئی, پھر یہ ایک بہت بڑی امت بنے. ان پر 4 ادوار آ چکے تھے قرآن مجید کے نزول کے وقت تک, 2 مرتبہ اللہ کی رحمت کی بارشیں ہوئیں, انہیں عروج نصیب ہوا, 2 مرتبہ ان کو دنیا پرستی, شہوت پرستی, اللہ کے احکام کو پسوپش ڈال دینے کی صدا میں عذاب کے کوڑے ان پر پرسے. اس کا ذکر آئے گا سورہ بنی اسرائیل کے پہلے رکوع میں. اس وقت جبکہ قرآن نازل ہو رہا ہے, اس وقت وہ اپنے اس زوال کے دور میں تھے. حال یہ تھا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت سے پہلے ہی 2nd ٹیمپل بھی شہید کیا جا چکا تھا, گرایا جا چکا تھا. حضرت سلیمان نے جو بنایا تھا ہیکل سلیمانی, جس کو یہ 1st ٹیمپل کہتے ہیں, اسے نبوکدنضر نے گرا دیا تھا حضرت مسیح سے بھی کئی 100 سال پہلے. لیکن اس کے بعد پھر یہ
रोमन्स ने 70 ईस्वी में हुजूर की विलादत से 500 बरस पहले इनका ये यरूशलम तबाह बर्बाद हुआ, उसमें लोगों को कत्ल किया गया, कत्ल आम हुआ, और सेकंड टेंपल जो है वो भी गिरा दिया गया जो अब तक गिरा पड़ा हुआ है। सिर्फ एक वेलिंग वॉल है जिसके पास जाकर यहूदी जो है मातम कर लेते हैं, रोते हैं, और अब वो बनाने पर तुले हुए हैं अपना थर्ड टेंपल, उसके नक्शे बन चुके हैं, ब्लूप्रिंट बन चुके हैं। लेकिन बहरहाल जिस वक्त कुरान नाजिल हो रहा था ये बहुत ही पस्ती में थे, उसके बारे में फरमाया, ए बनी इसराइल जरा याद करो मेरे उस इनाम को जो तुम पर हुआ। वो इनाम क्या है? मैंने तुम्हें अपनी किताब दी, नबुव्वत से सरफराज फरमाया, अपनी शरीयत तुम्हें अता फरमाई, तुम्हें दाऊद, तुम्हारे अंदर दाऊद और सुलेमान जैसे बादशाह उठाए जो बादशाह भी थे नबी भी थे। वाओफू बेअहदी, और मेरे वादे को पूरा करो ताकि मैं भी अपने वादे को पूरा करूं। ये वादा है जो किताब इस्तिस्ना जो है ओल्ड टेस्टामेंट की ड्यूट्रोनोमी उसके 18वें बाब की आयत नंबर 18-19 में है। हजरत मूसा से खिताब करके उसमें अल्लाह ने ये अल्फाज फरमाए, मैं इनके भाइयों में से तेरे मानिंद एक नबी बरपा करूंगा और उसके मुंह में अपना कलाम डालूंगा और वो वही कुछ बताएगा जो मैं उससे कहूंगा। ये गोया कि हजरत मूसा अलैहिस्सलाम की उम्मत को बताया जा रहा था कि नबी ये आखिरु ज़मा आएंगे और तुम्हें उन्हें कबूल करना है। कुरान मजीद में इसका बड़ा तफसीली जिक्र सूरह आराफ में आएगा इंशाअल्लाह। लेकिन यहां फरमाया, ओफू बेअहदी ऊफ बेअहदिकुम, तुम मेरा अहद पूरा करो, मेरे इस नबी को तस्लीम करो, उस पर ईमान लाओ, उस पर की सदा पर लबैक कहो, तो मैं तुम्हें मेरे इनाम और इकराम और बढ़ते चले जाएंगे। वैया फरहमून, और सिर्फ मुझसे डरो। वह आमिनू बेमा अंजल तो मुसद्दिकल्लिमा माकुम, और ईमान लाओ उस पर जो मैंने नाजिल किया है, जो तुम्हारे पास जो तौरात है उसकी तस्दीक करते हुए आया है। इसके दो मानी है, एक तो कुरान तस्दीक करता है तौरात की और इंजील की, फीहा हुदम व नूर, फीहे हुदम व नूर, और दूसरे ये कि कुरान और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उन पेशेंगोइयों के मिसदाक बनकर आए हैं जो तौरात में थी, वरना वो पेशेंगोइयां झूठी साबित होती। उनके मिसदाक कौन है? कुरान और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। ये दोनों मानी इसके हैं। وَآمِنُوا بِمَا أَنزَلْتُ مُصَدِّقًا لِّمَا مَعَكُمْ وَلَا تَكُونُوا أَوَّلَ كَافِرٍ بِهِ، اور دیکھو تم ہی سب سے پہلے ان کا کفر کرنے والے نہ بن جاؤ۔ تمہیں تو سب کچھ معلوم تھا، تم تو منتظر تھے، تم تو آخری نبی کے انتظار میں تھے اور ان کے حوالے سے دعائیں کیا کرتے تھے کہ اللہ اس نبی آخر الزمان کے واسطے سے ہماری مدد فرما اور کافروں کے مقابلے میں ہمیں فتح عطا فرما۔ یہ آئے گا آگے چل کر इसी सूरह बकरा के अंदर। लेकिन अब तुम ही सबसे बढ़कर काफिर हो गए, तुम ही सबसे बढ़कर दुश्मन हो गए। वला तकूनू अव्वला काफिरिन बी वला तश्तरू बि आयाती समनम कलीला, और देखो मेरी इन आयात के एवज हकीर सी कीमत कबूल ना करो। ये आयात इलाहिया है, इनको रद्द कर रहे हो किस लिए? हमारी मसनदें, हमारी हैसियत, हमारी चौधराहटें, कहीं इन पर कोई आंच ना आ जाए। हकीर सी चीजें, ये सिर्फ इस दुनिया का सामान, इसके सिवा कुछ नहीं। वला तश्तरू बि आयाती समनन कलीला वैया फत्तकून, और सिर्फ मुझ में उससे तकवा इख्तियार करो, मेरा तकवा इख्तियार करो। वला तलबसुल हक बिल बातिल वतक्तुमुल हक वअंतुम तअलमून, और ना गडमट करो हक के साथ बातिल को, अब छुपाओ हक को जरा, हालांकि तुम जानते हो। यह बात अच्छी तरह नोट कर ली, जानते बूझते कर, एक है मुगालते में करना, वो जलालत है, गुमराही है, एक जानबूझ कर करना, हक को पहचान कर उसे रद्द करना, यह फिर अल्लाह ताला के गजब को दावत देना है। रैथ ऑफ अल्लाह, उसके गजब को दावत देना है कि हक को पहचान कर उसकी नफी की जाए। वन तुम तालमून,
उलमाए यहूद कुरान मजीद में आगे चलकर आएगा, ऐसे पहचानते थे मोहम्मद को और कुरान को जैसे अपने बेटों को, यारिफूनहू कमा यारिफूना अबनाहुम, ऐसे पहचानते जैसे अपने बेटों को। वाकीमुस्सलात वातुज़्ज़का, देखो नमाज कायम करो, ज़कात अदा करो, वरकऊ मार राकईन, और झुकने वालों के साथ झुको। यह अव्वल तो रुकू को इन्होंने अपने हाथ से खारिज कर दिया था, सानियन बाजमात नमाज इनके यहां खत्म हो गई थी। वरकऊ मार राकईन, जमात बाजमात नमाज की तरफ इशारा है। अतामरून अन्नास बिलबिर व तंसौना अन्फुसकुम, क्या तुम लोगों को नेकी का हुक्म देते हो, तकवा की पारसाई की तालीम देते हो? मैं कह रहा हूं ना कि असल में मुखातब कौन है, उलमाए यहूद। इस आयत से साबित हो गया आलिम हमारा भी जब भी खड़ा होगा ऊंचे से ऊंचा आवाज कहेगा, आला से आला बात कहेगा। अक्सर और बेशतर का हाल यह है कि उनका अपना किरदार देखिए तो कोई मुनासबत ही नहीं उससे, कि जो वो आ रहा है, जो लोगों को दावत दे रहा है उस पर खुद अमल नहीं। तो यही दरहकीकत उलमाए यहूद का किरदार बन चुका था। अतामरून अन्नास बिलबिर व तंसौन अन्फुसकुम, क्या तुम लोगों को नेकी का हुक्म देते हो और खुद अपने आप को भूल जाते हो? वअन्तुम तत्लून अल-किताब, और ये सब कुछ तुम कर रहे हो इस हाल में कि किताब पढ़ते भी हो, तौरात पढ़ते हो, साहिब तौरात हो। हमारे भी बहुत से उलमा का उलमाए सू जिन्हें हम कहते हैं हाल ये हो चुका है, खुद बदलते नहीं कुरान को बदल देते हैं, हुए किस दर्जा फकीहान अम्बे तौफीक। जो सूरत हाल है सिर्फ कुरान का बतन बचा हुआ है, इसके मफहूम में, इसकी तफसीर में, इसके तर्जुमे में तो तहरीफें मौजूद हैं, बड़ी बड़ी तहरीफें मौजूद हैं, बतन बचा हुआ है वो इसलिए कि अल्लाह ताला ने उसकी हिफाजत का जिम्मा लिया है। वस्तईनू बिस्सब्र वस्सलाह, और मदद हासिल करो दो चीजों से, सब्र और नमाज। ये सब्र का लफ्ज यहां पर बहुत कीमती है, बहुत बामानी है। उलमा सू क्यों वजूद में आते हैं? जब वो दुनिया के कुत्ते बन जाएंगे तो दीन को बदनाम करने वाले होंगे। बज़ाहिर दीनी मनासिब हैं लेकिन असल में उनके पर्दे में दुनियादारी की जा रही है, सब्र नहीं। बस सब्र के साथ और नमाज के साथ, इसलिए कि आप सही रास्ते पर आएंगे। अगर कोई आलिम दीन लोगों पर तनकीद करेगा, लौला यनहाहुम रब्बानियून वल अहबाब, क्यों नहीं रोकते इनके उलमा और उनके औलिया और सूफिया इनको हराम खाने से और झूठ बोलने से, अगर कोई शख्स रोकेगा उसको फिर नजराने तो नहीं मिलेंगे, उसकी खिदमतें तो नहीं होगी। अगर तो दुनिया में सब्र इख्तियार करना है तब तो आप हक बात कह सकते हैं, और अगर दुनिया भी एम्बिशंस है तो फिर आपको कहीं ना कहीं कंप्रोमाइज करना पड़ेगा। वस्तईनु बिस्सब्र वस्सला, सब्र और नमाज। व इन्नहा लकबीरतुन, और यकीनन ये बहुत भारी शय है, बहुत भारी शय है। आमतौर पर ख्याल यह है कि इन्नहा की जमीर सिर्फ सलात की तरफ जाती है, नमाज बहुत भारी है। एक राय यह है कि नहीं, इस पूरे तर्ज अमल की तरफ जा रही है, यह तर्ज अमल के खुद सब्र करो, इस दुनिया में सब्र करो, दुनिया और दुनिया के मुताल्लिकात में कम से कम पर काने हो जाओ और हक का बोलबाला करने के लिए मैदान में आ जाओ, यह तर्ज अमल। और इसमें फिर नमाज अस्सलात व इबादुद्दीन। व इन्नहा लकबीरतुन इल्ला अलल खाशईन, यह यकीनन बहुत भारी चीज है, यह रमिश यह रवैया भी बहुत भारी और नमाज भी बहुत भारी है, सिवाय उन खुशू रखने वालों के, डरने वालों के, जिनके दिल झुक गए हैं अल्लाह के सामने। अल्लज़ीना यज़ुन्नूना अन्नहुम मुलाकू रब्बिहिम, जिन्हें यह यकीन है कि उन्हें अपने रब से मुलाकात करनी है, जैसा कि मैंने शुरू में तवज्जो दिलाई थी, वबिल आखिरतहुम यूकिनून, ये ईमान बिल आखिरत है जो इंसान को सीधा रखता है अमल के मैदान में। अल्लज़ीना यज़ुन्नूना अन्नहुम मुलाकू रब्बिहिम अन्नहुम इलैहि राजिऊन, और जिन्हें यह यकीन है कि बिल आखिर उसी की तरफ हमें लौटना है। बारकल्लाहु ली व लकुम फिल कुरान अल अज़ीम व नफ़ानी व इय्याकुम बिल आयात व ज़िक्र।